So good morning to all the students of Pride India Central School. I am Engineer Kumar Harshavardhan and today I am taking class on workforce energy. This is the final class on workforce and energy. So far we have discussed about work done is equal to F into S, where F is nothing but the force applied, S is nothing but the distance traveled. Distance traveled. Dusra, work done is equal to F cos theta into S. In case there is an angle made between the direction of the force and the direction of the motion. Direction of force and direction of motion. Third one, we know that kinetic energy is nothing but equal to work done. Also, we know that kinetic energy is nothing but is equal to half into m into v square, where m is the mass of the body, where m is the mass of body. Mass of the body and v is the velocity, or we can also say it as speed. V is the velocity or the speed. There is only one difference between velocity and speed. What? Speed is nothing but speed is equal to distance by time, and velocity is also equal to distance by time, but in a particular direction. Next, we have studied that potential energy is equal to m into g into h, and where h is the height of the body, height attained by the body, g is the force of gravity, and m is the mass of the body. M is the mass of the body. What else we have discussed? What is kinetic energy? We know that kinetic energy is the energy which is possessed by a body in motion. Energy which is there in a body when the body is in motion. Whereas, what do you understand by potential energy? Potential energy is the energy possessed by a body due to height. Due to the height which it attains due to the height, or due to the change in the shape of the body. Change in shape and size temporarily or for a short period of time. So this is what we know from this chapter. Also, we have the application of the three laws of motion, laws of equation of motion. V is equal to u plus at, v square is equal to u square plus 2as, and s is equal to ut plus half at square. Even this is used in this chapter. Apart from this, anything else? No. So this is a short summary of this chapter. So far what we have discussed in this chapter and what all we have learned in this chapter. So today we will learn about law of conservation of energy and power. This is the only two topic which is left in this chapter. Where is the duster? Law of conservation of energy. Law of conservation of energy. We also have studied in the previous chapters law of conservation of momentum. Momentum can neither be created nor be destroyed. Similarly, law of conservation of energy states that energy can neither be created nor be destroyed. Number one, write it down. Energy can neither be created nor be destroyed. Energy can neither be created nor be destroyed. Okay? Energy can neither be created nor be destroyed.
सेकेंड पॉइंट, कैन द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी टेक प्लेस? एनर्जी कैन बी कन्वर्टेड फ्रॉम वन फॉर्म टू द अदर फॉर्म, फ्रॉम वन फॉर्म टू द अदर फॉर्म विदाउट एनी लॉस, है ना, और मिनिमम लॉस. मिनिमम लॉस मीन्स इट्स ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल, लिटिल बिट. फॉर एग्जाम्पल, इफ आई टेक एन एग्जाम्पल, यू कैन सी द बल्ब ग्लोइंग हियर इन द क्लासरूम. व्हाट हैपेंस देयर? व्हिच एनर्जी इज चेंज इनटू व्हिच एनर्जी? वी हैव द इलेक्ट्रिकल एनर्जी व्हिच इज ट्रांसफॉर्म्ड इनटू व्हिच एनर्जी? बल्ब हीट दे रहा है तुमको यहाँ पे, इज इट गिविंग यू हीट? इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज ट्रांसफॉर्म्ड इनटू लाइट एनर्जी. इन द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी इनटू लाइट एनर्जी अ लिटिल अमाउंट ऑफ हीट इज प्रोड्यूस्ड. दैट इज व्हाई व्हेन यू टच अ बल्ब द यू कैन फील दैट इट इज लिटिल बिट हीटेड, थोड़ा सा गर्म हुआ है, है ना. कौन सा? ये वाला. It's the LED bulb. It's very negligible. But the older bulbs, the Philips one or the Surya one, which was 60 watt, 100 watt with filaments, yes, that used to be heated so much, है ना. वो क्या होता था? बहुत ज्यादा गर्म होता था, है ना, और वो बहुत ज्यादा एनर्जी भी कंज्यूम करता था, है ना. 60 वॉट मीन्स वॉट? 1 वॉट इज नथिंग बट इज इक्वल टू 1 जूल पर सेकेंड. इट मीन्स दिस बल्ब यूज टू टेक 60 वॉट मीन्स 60 जूल्स पर सेकेंड. द कंजम्पशन ऑफ एनर्जी वॉज 60 जूल्स पर सेकेंड. द कंजम्पशन ऑफ एनर्जी वॉज 60 जूल पर सेकेंड. वेर एज इफ यू टेक द न्यू एलईडी बल्ब, इट कंज्यूम्स 9 वॉट or 7 watt, yes. Even 12 watt, all this you get. Suppose if this is the normal bulb in the class, that's of 9 watt. 9 watt means it consumes only 9 joule per second. This used to, the same bulb which was using the filament, that used to consume 60 joules per second, or the bigger one was 100 joules per second. You can see how much energy we can save in this case. कितना एनर्जी हम बचा सकते हैं, देख रहे हो तुम. अगर ऐसा 10 बल्ब लगाओगे 9 जूल का, सॉरी 11 बल्ब लगाओगे, सॉरी 9 वाट का एलईडी बल्ब, और सिर्फ एक बल्ब लगाओगे फिलामेंट वाला जो पुराना आता था, वो दोनों बराबर है एनर्जी कंज्यूम करने में. दिस 11 बल्ब ऑफ एलईडी ऑफ 9 वाट will consume 99 joule per second, whereas this single bulb of say Philips or Surya or any other company, है ना, with the filament, जिसके पास अंदर filament होता था ना, that filament was made up of the element known as tungsten. सब भूल गया तुम, खाली पढ़ावे नहीं थे, इन्हें बोलता है भूले छे सब. 100 watt, है ना, तो this will consume 100 joules. पर ये तुम ऐसा 9 बल्ब जलाओगे, ये सिर्फ एक बल्ब उसमें जलेगा. दिस इज द रीजन व्हाई वी यूज एलईडी बल्ब्स टुडे. कोई अगर पूछता है तो उसका कारण ये है कि हम एलईडी बल्ब्स क्यों यूज करें. इसमें नहीं अच्छा लगे छे, सब यूज करे छे. सीएफएन में इससे ज्यादा होता है सीएफएन, लेकिन इससे कम होता है. ये होता है 20 वॉट्स का, 30 वॉट्स का, तो इससे ज्यादा होता है, इससे कम होता है, इसलिए इसके बाद सीएफएल आया था और अब एलईडी आ गया, ट्यूबलाइट भी एलईडी आ गया, है ना. तो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी इंप्रूव होता है, चीजें वैसे वैसे आगे बढ़ते जाते हैं ना. आज तुम अपने घर में नौ कमरा में अगर ये 9 बल्ब लगाएगा, और पहले अगर एक ही कमरा में ये बल्ब लगाता तो बराबर का बिजली बिल आता. आज तुम उतने ही बिजली में
उतना जितना बिजली पहले खपत था जो तुम एक रूम को जलाते थे रोशन करते थे, आज उतने ही बिजली में तुम अपने घर में 9 रूम को रोशन कर सकते हो और उससे बेहतर लाइट देता है ना। समझ में आ रहा है? तो कारण ये है बल्ब यूज क्यों करते हैं, लोग को ये बताना, समझा? ये नहीं कि सिस्का है तो अच्छा है, सूर्या है तो अच्छा है। क्या सिस्का सबसे पहली कंपनी थी जिसने ये बल्ब निकाला था? एलईडी। और जिसका कौन करता था प्रचार इसका, ब्रांड एम्बेसडर? मर गए वो, बहुत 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 ही बड़े एक्टर थे, ऋषि कपूर। इरफान खान, पता है कौन इरफान खान? नहीं पता। निरहुआ खिसरिया पता है, हैं? लागे टॉपा टॉप लापा लॉप, हैं? इरफान खान नहीं पता है, है ना? इरफान खान इसका प्रचार करते थे लेकिन इस साल उनकी देहांत हो गई बिकॉज ऑफ कैंसर। ठीक है, समझ में आ रहा है ना? पान सिंह तोमर में है, ये सब में है, वो विलन का रोल करते थे, बहुत अच्छा, बहुत अच्छे एक्टर है, उनका अभी भी जिंदा है भले शरीर मर गया हो, है ना? तो समझ में आया कि एनर्जी कैन नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, एनर्जी कैन बी कन्वर्टेड फ्रॉम वन फॉर्म ऑफ एनर्जी टू द अनदर फॉर्म ऑफ एनर्जी विदाउट एनी लॉस, बिना किसी भी लॉस के हम एनर्जी को जो है एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। और एक और बात है इसमें कि व्हेन एनर्जी इज कन्वर्टेड फ्रॉम वन फॉर्म टू द अदर फॉर्म द टोटल अमाउंट ऑफ एनर्जी रिमेन्स कॉन्स्टेंट, एक फॉर्म में बदलने, जैसे मान लो कोई एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी से काइनेटिक एनर्जी में बदलेगा तो टोटल एनर्जी जो इसमें होगा बिफोर कन्वर्शन एंड टोटल एनर्जी आफ्टर कन्वर्शन विल बी द सेम। मान लो पोटेंशियल एनर्जी इसमें 10 जूल है, काइनेटिक एनर्जी 5 जूल है, तो बदलने के बाद भी ये 15 जूल ही रहेगा, ये नहीं कि ये कम हो जाएगा, है ना? इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, समझा? लिख लो, द एनर्जी, द टोटल अमाउंट ऑफ एनर्जी रिमेन्स कॉन्स्टेंट, द टोटल अमाउंट ऑफ एनर्जी अपना ध्यान दो पढ़ने पे, द टोटल अमाउंट ऑफ एनर्जी रिमेन्स कॉन्स्टेंट और सेम, और सेम इवन आफ्टर कन्वर्जन ऑफ एनर्जी फ्रॉम वन फॉर्म टू द अदर, इवन आफ्टर कन्वर्जन ऑफ एनर्जी फ्रॉम वन फॉर्म टू द अदर, कन्वर्जन ऑफ एनर्जी फ्रॉम वन फॉर्म टू द अदर। अब पढ़ेंगे हम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ड्यूरिंग द फ्री फॉल, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ड्यूरिंग द फ्री फॉल। मान लो कि हमने एक बॉल को ग्राउंड से उठा के यहां पे लाया, ठीक है? और हमने बॉल को ग्राउंड से उठा के मान लो हाथ से यहां पे लाया, ठीक है? हाथ में बॉल था, यहां पे लाया, ठीक है? अब हम इसको यहां से रिलीज करेंगे, अब हम इसको यहां से क्या करेंगे, रिलीज करेंगे धीरे धीरे, ठीक है? ये मान लो दिस इज माई ग्राउंड, ये मेरा ग्राउंड, ठीक है? तो क्या होगा, द बॉल विल हैव अ मास, विल हैव अ
मास से एम द बॉल विल हैव अ हाइट होगा कि नहीं हाइट यार से एच एंड इट हैज वर्कड अगेंस्ट द ग्रेविटी फोर्स ऑफ ग्रेविटी इट हैज वर्कड अगेंस्ट द फोर्स ऑफ ग्रेविटी दैट इज जी ठीक है अब इस केस में अगर तुम देखोगे फिगर नंबर वन में जब हम बॉल को यहां से उठा के यहां ले गए तो क्या होगा इसमें एक पोटेंशियल एनर्जी होगा दैट विल बी मैक्सिमम होगा ना से इट एज 20 जूल्स मान लेते हैं 20 जूल ठीक है अब हम क्या करेंगे अगर हम इस बॉल को अब यहां से रिलीज करना शुरू कर दे मतलब छोड़ दिए तो इसका पोटेंशियल एनर्जी विल गो ऑन डिक्रीजिंग व्हाई बिकॉज ऑफ इट्स हाइट विच इज डिक्रीजिंग विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड हाइट विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड इज डिक्रीजिंग है ना इस हाइट पहले मान लो ये हाइट था एच था अब यहां से यहां आ गया ये हाइट एच वन हो गया फिर यहां से यहां आएगा तो ये हाइट एच टू हो जाएगा होगा तो एवरी टाइम द मोमेंट इट्स फॉलिंग इट्स हाइट इज कंटिन्यूअसली रेड्यूसिंग है ना बाय एवरी सेकेंड ठीक है तो पोटेंशियल एनर्जी कंटिन्यूअसली गोज ऑन डिक्रीजिंग नेक्स्ट व्हाट हैपेंस टू द काइनेटिक एनर्जी द काइनेटिक एनर्जी कंटिन्यूअसली गोज ऑन इंक्रीजिंग Why? What is kinetic energy? Kinetic energy is nothing but half mv square. Mass is constant. Yes, constant. Whether I keep it at Everest or I keep it at Mahesakud, it doesn't matter. तुमको हम Everest पे जाके रख दें, Mount Everest पे या यहाँ रख के कोई फर्क नहीं पड़ेगा तुम्हारा वजन उतना ही रहेगा फर्क तब पड़ता है जब तुम चंद्रमा पे चले जाएगा 1/6 हो जाता है ना फर्क उस समय पड़ता है जब तुम चंद्रमा पे चल जाएगा और फर्क किस लिए पड़ता है फर्क इसलिए पड़ता है क्योंकि चंद्रमा का मास अर्थ से बहुत कम है और जो ग्रेविटी है वो भी अलग है अर्थ से है ना इसके कारण जो है तुम्हारा वेट तुमको वहां पे वेटलेसनेस फील होगा 60 किलो का आदमी वहां पे 10 किलो का लगेगा उसको कि हम 10 ही किलो के हैं है ना एक हलाल होते हुए बकरे के बराबर है कि नहीं तो क्या काइनेटिक इज नथिंग बट हाफ एम वी स्क्वायर M remaining constant, V is the only thing which is changing per second, है ना? So since velocity is continuously increasing, so kinetic energy goes on increasing because of the increase in the velocity. Though the increase may be negligible, but still there is an increase, and so kinetic energy increases next point just before hitting the ground potential energy becomes zero and kinetic energy becomes maximum hai na just before hitting the ground the potential energy becomes almost zero whereas kinetic energy becomes maximum समझा यहां से समझ में आया कोई दिक्कत ये सब लिख मिटा दें अब इसको हम लोग समझते हैं एक डायग्राम से पोटेंशियल एनर्जी है काइनेटिक एनर्जी है दिस बिकम्स मैकेनिक